भारत ने एक बार फिर कहा है कि पाकिस्तान एक ऐसा देश है जिसका सीमा पार आतंक फैलाने का बहुत लंबा रिकॉर्ड है। नगरोटा के आतंकवादी हमले पर टिप्पणी करते हुए विदेश मंत्रालय ने कहा कि आतंक को पाकिस्तान राज्य की नीति के तौर पर इस्तेमाल करता है। भारत ने बीते कई सालों में पाकिस्तान समर्थित और प्रायोजित कई आतंकी हमलों को झेला है और इस कड़ी में सबसे ताज़ा उदाहरण नगरोटा का है। पाकिस्तान is a country which has a long record of carrying out cross-border terrorism, which it regards as an instrument of state policy. This puts Pakistan at odds with the rest of the international community. Over the years, India has suffered many heinous attacks which have been supported and sponsored by Pakistan. This has been a calculated strategy on the part of Pakistan for many years. उधर अमेरिका ने भी कहा है कि पाक की सीमा के अंदर अपने लिए सुरक्षित ठिकानों की तलाश करने वाले आतंकी समूहों के खिलाफ कार्रवाई करना पाकिस्तान के हित में है। अमेरिकी विदेश विभाग के उप प्रवक्ता मार्क टोनर ने कहा, निश्चित तौर पर यह पाकिस्तान के हित में है कि वो देश की सीमाओं के अंदर सुरक्षित ठिकानों की तलाश करने वाले आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई करे। जहां तक पाकिस्तान के साथ आतंकवाद विरोधी अभियान में सहयोग की बात है तो वो जारी है। हम उनके साथ काफी निकटता से काम कर रहे हैं। वो हमारी कुछ चिंताओं से अवगत हैं, जिसमें इस क्षेत्र में सक्रिय कुछ आतंकवादी समूहों के सुरक्षित ठिकाने शामिल हैं। दरअसल आतंकवाद को समर्थन देना और झूठ, फरेब और धोखा पाकिस्तान की फितरत बन चुका है। इसलिए सिर्फ भारत ही नहीं, एक दौर में पाकिस्तान का सबसे करीबी मित्र रह चुका अमेरिका भी पाकिस्तान पर भरोसा नहीं कर रहा। बुधवार को अमेरिकी कांग्रेस की एक समिति ने राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकार अधिनियम NDAA 2017 को पारित किया। इस अधिनियम के तहत पाकिस्तान को 90 करोड़ अमेरिकी डॉलर की मदद दी जाएगी, लेकिन अधिनियम में ये प्रावधान रखा गया है कि इस मदद का एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान को तभी दिया जाएगा जब अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन को इस बात के पक्के प्रमाण मिल जाएंगे कि पाकिस्तान खूंखार हक्कानी नेटवर्क के साथ साथ बाकी आतंकियों के खिलाफ कड़े कदम उठा रहा है। एक और महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए समिति ने पेंटागन से ये भी सुनिश्चित करने को कहा है कि पाकिस्तान सैन्य मदद का इस्तेमाल अल्पसंख्यक बलूच, सिंधी और हजारा जैसे समूहों के उत्पीड़न के लिए नहीं करे। इस समिति में अमेरिकी कांग्रेस के दोनों सदनों के सदस्य शामिल हैं। DD न्यूज।